चरक हॉस्पिटल के ईएनटी डिपार्टमेंट से मैं हूं डॉक्टर ज़ीशान अहमद। शायद ही आप में से किसी ने खराटे के बारे में नहीं देखा हो, किसी को लेते हुए खराटे, या हो सकता है आप खुद ही खराटे लेते हो। तो खराटे होते हैं सांस के रास्ते में क्लियर पैसेज ना होने की वजह से, हवा का फ्लो सही से ना होने की वजह से, टर्बुलेंस की वजह से। और सांस का रास्ता शुरू होता है ठीक हमारी नोज से और एंड होता है लंग्स में। इस बीच में जो भी पैसेज है कहीं पे भी रुकावट हो सकती है। तो आज मैं जिस बारे में बात करने जा रहा हूँ उसे कहते हैं स्लीप एंडोस्कोपी। जी हाँ, एंडोस्कोपी एक खास तरह की एंडोस्कोपी है जिसमें हम पता करते हैं कि जो टर्बुलेंस है, जो ऑब्स्ट्रक्शन है, जो रुकावट है, वो नाक से लेके एयरवे तक कहाँ के ऊपर में है। इसको पता करने से क्या फ़ायदा है? तो इसको पता करने से हम टारगेटेड ट्रीटमेंट कर सकते हैं। एग्जैक्टली जिस लेवल पे ऑब्स्ट्रक्शन है, नाक में है, तालू पे है, टंग पे है, जिस भी जगह पे ऑब्स्ट्रक्शन है। जैसे छोटे बच्चे हैं, उनमें एडेनॉइड्स की प्रॉब्लम होती है, छोटे बच्चे भी खराटे लेते हैं। खराटे सिर्फ खराटे नहीं होते हैं, कई बार वो बढ़ के स्लीप एपनिया में भी कन्वर्ट हो जाते हैं। इसलिए खराटे का सही समय पे निदान ज़रूरी है, उनको सही से आइडेंटिफाई करना, उनके साइट को आइडेंटिफाई करना, फिर उनको ट्रीट करना। इसी कड़ी के अंदर जो लेटेस्ट और सबसे सटीक डायग्नोसिस है, जो एक टेस्ट है, वो उसे बोलते हैं स्लीप एंडोस्कोपी। जी हाँ, ये एक नॉर्मल एंडोस्कोपी की तरह है, बस इसमें पेशेंट हमारे पास सो जाता है, उसको हम दवा देके सुला देते हैं और दूरबीन डाल के चेक कर लेते हैं एग्जैक्टली किस जगह के ऊपर रुकावट है और उसको डॉक्यूमेंट कर लेते हैं। फिर हम पेशेंट से डिस्कस करते हैं कि इसको ट्रीटमेंट हम आगे कैसे ले जाना चाहते हैं, और जैसे पेशेंट सहमति देते हैं, जैसे हम उसको फाइनली डिसाइड करते हैं, फिर उसका ट्रीटमेंट भी पॉसिबल है।